હિન્દુ નેતાઓની ધમકી આપવાનો મામલો મોલાના સોહેલની તપાસમાં ચોંકાવનારો ખુલાસો સુરત પોલીસ કમિશનરનો નવ ઉપસિંહ ગોહલે પત્રકાર પરિષદને સંબોધતા જણાવ્યું છે કે હમણાં સુધી ત્રણ આરોપીઓની આ કેસમાં ધરપકડ કરવામાં આવી છે નેપાળ બોર્ડર નજીક આવેલા બિહારના

आईपीएल रस पर थे हिंदुवादी नेताओं ने हत्या ने धमकी पीछे ये अभी जैसे जस बाबा का नाम आया उसके अलावा दूसरे भी बहुत सारे लोग हैं जो कि एंटी इंडिया जो उनका एजेंडा को जो प्रमोट करते रहते हैं उसके अलावा बहुत सारे जो रिलीजियस एंटी मतलब प्रो इस्लाम करने के चक्कर में वो एंटी या अलग अलग जो रिलीजन के बारे में काफ़ी कट्टरता का के साथ बोलते हैं तो उनके इंस्टाग्राम पर हो सोशल मीडिया पर हो अपना यूट्यूब को तो जो उनके कमेंट्स लाइक्स होते हैं तो जो हमारे इंट्रोकेशन में निकला कि ये लोग धीमे धीमे कमेंट्स करते रहते हैं बहुत सारे लोग कमेंट्स करते हैं तो जो उनको लगता है कि काफ़ी काफ़ी जो फंडामेंटलिस्ट या एकदम ऐसा लगता है कि वो एकदम फेनेटिक टाइप का कमेंट्स आता है तो ऐसे सारे यूट्यूबर ब्लॉगर ये उनको पर्सनल कॉन्टेक्ट करते हैं अब पर्सनल कॉन्टेक्ट करने के बाद फिर इनको अलग से इस तरह से स्लीपर सेल और मॉड्यूल चालू कर देते हैं तो ये इस तरह के तपास में हमारे निकल रहे हैं तो। ये जो डोगर है वो तो क्लियर हो गया कि हमारी जो डिटेल है आईपी का जो भी हम लोगों ने क्रैक किया आईपी एड्रेस सब पाकिस्तान का ही है वो आदमी भी है वो कई जगह पहले भी आया है तो वो तो क्लियर होता है कि इसका लिंक पाकिस्तान के साथ